जंगल में चिलचिलाती धूप में कबूतर बर्फ पर टूट पड़ता है, उसको फटाफट खाता है। बर्फ की ठंडक से कबूतर उस पर ही सोता है, पर भयानक धूप से सारा बर्फ तुरंत पिघल जाता है। कबूतर गर्मी से बौखलाकर तोड़ फोड़ करने लगता है। यह सब देख कबूतर का दोस्त कछुआ कंटेनर भर के बर्फ लाता है। इतना सारा बर्फ देख कबूतर खुशी से उस पर कूद पड़ता है, पर कछुआ अभी भी रो रहा है क्योंकि अभी तक कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।